हाय व्यूअर्स, तो चलिए शुरू करते हैं मन पतंग दिल डोर, जो कि एक काव्य संग्रह है और जिसे पारितोष त्रिपाठी ने लिखा है। तो चलिए शुरू करते हैं इसकी कविता, जिसका शीर्षक है वो आई है। न दोस्त नहीं, जस्ट फ्रेंड भी नहीं, समझो परछाई है, चमक रही हैं पलकें वो आंखों में समाई है। जब साथ होते हैं धड़कन वक्त से तेज भागती है। सुनो, आजकल मैं सो जाता हूँ, वो मुझ में जागती है। मैं माथे पर चूमता हूँ, वह आंखें मूंद लेती है। मैं तुकबंदी लिखता हूँ, वो गहराई ढूंढ लेती है। कहती है अनमोल शायरी टीवी पर बेच के आते हो। कौन सा गहरा दर्द है जो रोते और रुलाते हो। वैसे उसमें बचपना है और उल्टा हमें समझाती है। कल फिर सुबह हो गई, इतनी बातें कहाँ से लाती है। कहती है फैलते काजल की फिक्र है तो बस गुदगुदाया करो। धुंधले दिखने लगते हो यही सोच के ना रुलाया करो। इसी भाव के साथ ये कविता समाप्त होती है। तो चलिए अब शुरू करते हैं इस काव्य संग्रह की एक और कविता, जिसका शीर्षक है वो इश्क लिखती है। तो चलिए शुरू करते हैं ये कविता। वो स्याह आंखों से इश्क लिखती है। कह दो मैं खाली पन्ने सा वीरान हूँ। वो शायरी करती है अपनी अदा से। कह दो मैं भी उसका कदरदान हूँ। वो ख्याल रखती है आदतन सबका। कह दो मैं भी थोड़ा नादान हूँ। वो भटकता देख नहीं पाती किसी को। कह दो मैं भी शहर से अनजान हूँ। वो गलती से बड़ी सजा सोच लेती है। कह दो मैं भी तो इंसान हूँ। इसी भाव के साथ ये कविता भी समाप्त होती है। तो चलिए अब शुरू करते हैं इस काव्य संग्रह की एक और कविता, जिसका शीर्षक है चुटकुलों का बाजार। तो चलिए शुरू करते हैं ये कविता और जानते हैं कि इस बाजार में क्या क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं। आजकल गज़ल ससुराल हो गई, ठिठोली मायका है। तकलीफ गले पड़ती नहीं, जुबान पे लतीफ़ों का जायका है। शायरी को सुला के, जख्मों को छुट्टी दे के, आंसुओं को छिपा के, दर्द को मीठी घुट्टी दे के, बड़ी बातों को हंसी में उड़ा के, दिमाग को थोड़ा व्यंग पड़ा के, अपने जज्बात को काबू करके, उपन्यास को चाचा चौधरी साबू करके, हंसी खुशी गुदगुदी के इंतज़ार में हूँ। आजकल मैं चुटकुलों के बाजार में हूँ। इसी भाव के साथ ही कविता भी समाप्त होती है। तो चलिए अब शुरू करते हैं इस काव्य संग्रह की अगली कविता, जिसका शीर्षक है जिंदगी, जो हमें बताती है कि किसी के साथ जिंदगी कैसी होती है या कैसी हमें लगती है। तो चलिए शुरू करते हैं ये कविता। तू साथ है तो आसान है ज़िंदगी, दूर हो जाए तो नुकसान है ज़िंदगी। मैं तो धड़कता हूँ तेरी ही धड़कन से, कहीं तू रुक गई तो बेजान है ज़िंदगी। महकता है घर का हर कोना तेरे रहने से, तू जो ना रहे तो खाली मकान है ज़िंदगी। तेरी एक आवाज़ पर नसें फड़कने लगती हैं, अकेला पड़ जाऊँ तो सिर्फ थकान है ज़िंदगी। मुझसे तू जानी जाती है, तुझसे जाना जाता हूँ मैं, जो हम साथ नहीं तो गुमनाम है ज़िंदगी। हाथ थाम के चले तू तो डर नहीं रुसवाई का, दिख जाऊँ गैर की बाहों में तो बदनाम है ज़िंदगी। तेरी मौजूदगी काफ़ी है सुकून के लिए, तुझसे जुदाई के ख्याल से परेशान है ज़िंदगी। इसी के साथ ही कविता भी समाप्त होती है। तो चलिए अब शुरू करते हैं इस काव्य संग्रह की अगली कविता, जिसका शीर्षक है सिद्धार्थ। तो चलिए सुनते हैं ये कविता और जानते हैं इस कविता के भाव को। तो चलिए शुरू करते हैं। मन के महाभारत में अपनों से युद्ध करके आया है तू, सिद्धार्थ बन के जन्मा था, खुद को बुद्ध करके आया है। हर मोड़ पर रिश्तों का बंधन तुझे जकड़ता था, तू जानता है तेरे हिस्से का गुरूर लेकर कोई और अकड़ता था। आंखों में लेकर आंसू, होंठों से मुस्कुराता है, तू अपने जख्मों पर चुटकुलों के पर्दे लगाता है। सब मिला है, तू दुनिया में मशहूर हो गया। तकलीफ बस इतनी है, अपनी परछाई से दूर हो गया। यह मत सोच कि सब जुदा हो गए, तू यह देख तेरे साथ खुद खुदा हो गए। हिम्मत का सागर है, दुख के दरिया से घबराया है, तू सिद्धार्थ बनकर जन्मा था, खुद को बुद्ध करके आया है।
इसी भाव के साथ इस काव्य संग्रह की ये कविता भी समाप्त होती है। तो चलिए अब शुरू करते हैं इस काव्य संग्रह की एक और कविता, जिसका शीर्षक है फिर मुंबई। तो चलिए सुनते हैं ये कविता। यहाँ सुबह की चाय नहीं मिली, बिना मांगे कोई राय नहीं मिली, दीवारों पे नाजुक हाथों की लिखावट नहीं है, घर में बिखरी हुई सजावट नहीं है, आज से फिर जिंदगी आसान नहीं है। यहाँ ओजू की जादुई मुस्कान नहीं है, यहाँ दिन में दिन नहीं, रात में रात नहीं, दो कमरों में टकराती हैं ख्वाहिशें, यहाँ घर वाली बात नहीं। पर क्या करें, इस शहर में आस है, इसी समंदर की तो प्यास है, यहीं ख्वाबों को पर लगाता है, हर सुबह सपनों से नहलाता है। इसी भाव के साथ ये कविता भी समाप्त होती है। तो चलिए अब शुरू करते हैं इस काव्य संग्रह की एक और कविता, जिसका शीर्षक है अंदर का घाव। तो चलिए शुरू करते हैं ये कविता। मुंह मोड़ के बैठे थे पन्ने सारे, रूठ के बैठी थी कलम भी, नींद में थे अल्फाज मेरे, अलसाई सी थी ख्वाहिश मेरी। मैंने पूछा, सब नाराज़ हो क्या मुझसे? सब ने बेरुखी से कहा, तुम आजकल हमारी खबर नहीं लेते, भूल गए हो या चुटकुले हमारे पास आने नहीं देते। हमने कहा, जब बाहर चोट लगती है तो हंसी निकलती है, और अंदर चोट लगे तो शायरी। लगता है अंदर का घाव थोड़ा भर रहा है। इसी भाव के साथ ये कविता भी समाप्त होती है। तो चलिए अब शुरू करते हैं इस काव्य संग्रह की एक और कविता, जिसका शीर्षक है आँखें और पलकें। तो चलिए सुनते हैं ये कविता। तुम पलकें हो, मैं आँखें तुम्हारी, जब तक उठोगी नहीं कैसे देखूंगा दुनिया सारी। तुम आँखें हो, मैं पलकें तुम्हारी, उठ गई तो तुम्हें उलझा लेगी दुनिया सारी। तुम पलकें हो, मैं आँखें तुम्हारी, खुलती रहो बंद होती रहो, देखूंगा तुम्हें अंदर बाहर बारी बारी। तुम आँखें हो, मैं पलकें तुम्हारी, खुलती रहीं बंद होती रहीं, तो ज़माना कहेगा दिल की तरह धड़क रही हैं आँखें, कहीं इनमें बस तो नहीं गई कोई तस्वीर तुम्हारी। आँखों के ऊपर पलकें, पलकों तले आँखें, बंद हों पलकें तो छुप जाऊं, खुल जाए तो झांकें। इसी भाव के साथ ये कविता भी समाप्त होती है। तो चलिए अब शुरू करते हैं इस काव्य संग्रह की अगली कविता, जिसका शीर्षक है इतना सा किस्सा है। तो चलिए शुरू करते हैं ये कविता। बस इतना सा किस्सा है, मैं तेरा तू मेरा हिस्सा है, दिन में कई बार तेरा माथा चूमना, बिना डेस्टिनेशन के दिन भर घूमना, तेरी धुन पर मेरा और मेरी धुन पर तेरा झूमना, जगना जगाना, अपने अपने सपने बताना, राज की बात बताऊं कह के कान में चिल्लाना, बड़ी बड़ी बातें हंस के सहना, तेरा मेरे को गुस्से में आप कहना, सुकून मिल जाए हर काम में, इसलिए तुझे पूरा पसंद है, तड़प बरकरार रहे इसलिए मुझे हर काम अधूरा पसंद है। अच्छा सुनो ना, मैं अभी भी वैसा हूँ, आज भी अंग्रेजी से खुद को जोड़ नहीं पाता हूँ, लाख समझा लो हाथ से खाना, खाना छोड़ नहीं पाता हूँ, मोहब्बत की वही, हाँ वही खुशबू है मेरे दर पे, कभी बहाने से आ जा उसी घर पे, मेरी हर करवट में तू है, बिस्तर की हर सिलवट में तू है, मेरी परछाई भी मुझे सताती है, मेरे बदन से तेरी खुशबू आती है, शायद तू रूह तक समाई है, हर आहट में लगता है तू आई है, यादों को चुनता रहता हूँ, वो चाँद वाला गाना याद तो होगा, मैं दिन भर सुनता रहता हूँ, वो पर्स याद है जो तूने दिया था, उसमें आजकल पैसे कम यादें ज़्यादा हैं, छुपा के रखी वो एक एक लाइन की चिट्ठियाँ, जिन्हें बार बार पढ़ने का इरादा है। मुझे कोई राय दे दे, मुझे कोई उपाय दे दे, मैं मिट जाऊं तेरे बिना, मुझे अपनी हाय दे दे। इसी भाव के साथ ये कविता भी समाप्त होती है। तो चलिए अब सुनते हैं इस काव्य संग्रह की अगली कविता, जिसका शीर्षक है आवाज़ें। तो चलिए शुरू करते हैं ये कविता। जहाँ मैं रहता हूँ वो घर नहीं इमारत है, यहाँ घर कम और इमारतें ज़्यादा हैं, इमारतों में लोग नहीं,
कुछ आवाज़ें रहती हैं। आवाज़ें बात करती हैं, आवाज़ें सुनती भी हैं, आवाज़ें सुबह उठ के काम पे चली जाती हैं। कुछ आवाज़ें देर तक सोती रहती हैं। शायद वो आवाज़ें रात में लड़ती रहती हैं। एक ही इमारत में रहने वाली बहुत आवाज़ें आपस में मिली भी नहीं हैं। हर आवाज़ के पास अपनी एक चुप्पी भी है जिसका इस्तेमाल बहुत कम है। आवाज़ें ताक झांक भी करती हैं, आवाज़ें नज़रें भी मिलाती हैं, कभी पास आने पे हेलो जैसा कुछ बुदबुदाती हैं। वैसे तो आवाज़ों को बोलते रहने का शौक है, पर कोई मसला हो तो आवाज़ें चुप्पी साध लेती हैं। कुछ चालाक आवाज़ें हैं जिनसे मिलने का मन नहीं करता। कुछ मासूम आवाज़ें हैं जो चालाक होना नहीं चाहती। कल लिफ्ट में मेरी मुलाकात एक मासूम आवाज़ से हुई। ऐसी मासूम आवाज़ों से मिलते रहिए जब तक वो चालाक नहीं हो जाती। इसी भाव के साथ ये कविता समाप्त होती है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।